मिनी व्लॉग डे 7 में आप सबका स्वागत है। यहाँ पे जो है मैंने सुबह उठते ही अपने मुंह पे लगा लिया गुलाब का अर्क। उसके बाद है मैदे को साफ करने की बारी। तो यहाँ पे जो है मैंने चुकंदर के जूस की पकड़ी तैयारी। यहाँ पे जो है मैं चुकंदर का जूस बनाने लगी थी। मशीन भी धोखा देगी, लेकिन फिर भी जो है ना चल ही पड़ी थी। उसके बाद मुझे कॉल आया राइडर की कि आकर आपने पार्सल ले जाएं। 2 पार्सल आए हुए थे। अब कौन से पार्सल आए ये तो आप लोगों को वीडियो देख के ही पता चलेगा। यहाँ पे जो है मैंने पार्सल को ओपन करने स्टार्ट कर चुकी हूँ। जैसा कि आप लोगों को पता है कि मैं रीसेलर हूँ और सेलिंग करके अपने घर को चलाती हूँ। लेकिन मैं सोशल मीडिया पे चीज़ें सेल नहीं करती, बल्कि व्हाट्सएप पे जो लोग मेरे पास मौजूद हैं फैमिली मेम्बर्स, उनमें ही सेलिंग करके अपने प्रॉफिट को जनरेट करती हूँ। जो भी चीज़ें पार्सल में आती हैं वो सारी किसी की होती हैं। जो कोई चीज़ मेरी अपनी होती है मैं बता देती हूँ। सबसे पहले मैंने 2 सूट ओपन किए। यहाँ पे जो है ना एक काला सूट था ब्लैक कलर का और एक वाइट कलर का था। प्योर लॉन में थे और यहाँ पे जो है ना दोनों ही काम वाले हैवी सूट थे, बहुत प्यारे। ब्लैक सूट था 4,000 रुपये का, वाइट सूट था 6,000 रुपये का। 6,000 वाला मुझे ज़्यादा पसंद था, जो कि वाइट कलर का था। यहाँ पे जो है बहुत सारे इसके साथ पैचेस थे, दुपट्टा भी बहुत ज़्यादा प्यारा था। यहाँ पे जो है इतनी औकात नहीं थी, वरना अपना भी ले लेती। इसके बाद जो है मैंने दूसरा पार्सल खोलने की तैयारी पकड़ी। इसमें क्या निकलता आप लोग देख सकते हैं, लेकिन मैंने आप लोगों के साथ एक बात करनी थी कि मेरी सबसे ज़्यादा फेवरेट पाकिस्तानी एक्ट्रेस में जो है कुबरा खान थी, क्योंकि मुझे उसकी पर्सनैलिटी तो ज़्यादा पसंद थी। मैं ज़्यादा ड्रामाज नहीं देखती, कोई एक आधा मुझे जो अच्छा लगता है वो मैं ज़रूर देख लेती हूँ। लेकिन आजकल जो है कुबरा खान जैसी ग्रेट पर्सनालिटी पता नहीं कैसे एक्ट्रेस को अपने साथ जो है काम करवा रही है, मतलब कि बच्चों के साथ। वो जिस भी ड्रामे में आ रही है एक्टर जो है बच्चा लगता है। आप लोग क्या कहते हैं? फॉलो कर लें। टेक